द्वारिका के अंत के बाद श्री कृष्ण कहा गए। जब श्री कृष्ण के पैरों में जरा का तीर लगता है तो द्वारिका के अंत का समय आ जाता है। सारे यादव एक दूसरे से लड़ने लगते हैं और बलराम भी अपनी जल समाधि लेकर वैकुंठ अपने शेष अवतार में लौट जाते हैं, जिन्हें देख श्री कृष्ण के आंसू निकल आते हैं। सभी यादव और द्वारिका को डूबते देख अंत में श्री कृष्ण भी अपने प्राण त्यागते हैं और वहाँ बलराम राधा से मिलते हैं और महादेव के साथ श्री कृष्ण का इंतजार करने लगते हैं। तभी राधा अपने मन ही मन श्री कृष्ण का नाम लेती है और श्री कृष्ण अपने गौलोक में पहुंचते हैं। श्री कृष्ण की लीलाओं के लिए कमेंट में जय श्री कृष्ण जरूर